Okay, welcome to your class, my dear students. So, Himanshu Vats, your assistant teacher, I am yet again in front of you to continue our discussion regarding geography, which we have already started since our last three videos. We are focusing on industries. So, I am here with one more topic explanation of industry, that is cotton and textile industry. Dear students, as per our previous videos discussion, I have told you that we will be targeting major three big industries of India and one of the city of the world. Pichli videos mein bhi maine ye bataya tha ki hum log jo major industries hain jo actual mein kisi country ki economy ko run kar rahi hain, like iron and steel industry. Okay, textile industry is one of the major industries, IT industry as per the demand of the time. So in the previous video we have discussed about iron and steel industry, we have discussed Pittsburgh, we have discussed Jamshedpur. Now today in this video we will be discussing about cotton and textile industries. We will take one city which is renowned for its cotton textile industry in the world, that will be from Japan, and one city of course from India that you will be getting to know later as you watch the video. So chaliye start karte hain. Cotton textile industry, see students, as you all know that dresses and clothing is a basic necessity of human being. Ye hamari life ka ek important part, ek civilized human beings needs clothing as a part of their culture, okay, without which we can't survive as a civilized person. So let's see cotton textile industry mein what all things comes. Cotton textile industry deals with cotton, wool, silk and jute. These are some naturally occurring substances which provide helping hand to the cotton industries. Ye sari cheeze naturally available ho jati hain, cotton, wool, silk and jute. Okay, flax is also used for making the clothes. Ye ek raw material ki tarah kaam karti hain textile industries mein. Lekin we will be specifically talking about cotton textile industry, but still let's see what are the raw materials that are required in a textile industry. Yeah, cotton textile industry to be specific, fibers are required. Okay, we require fibers for textile industry. Fiber students do tarah ke hote hain, man made fiber and natural fiber. Natural fiber jo hame nature se easily mil jate hain, like wool we get from sheep, silk we get from silkworm rearing, cotton, linen and jute. And man made fibers, these are chemically produced, like nylon, polyester, acrylic and rayon. Okay, so these different stuffs are used in hum cheezo se alag alag tarah ki textiles banate hain. Theek hai, now let's have a brief outlook of the textile industry. Textile industry, dear students, is one of the oldest types of industries in the world. As the human being started to do the designing and all, so he slowly started mastering in this particular field. Before 18th century se pehle jo textile banaya jata tha large scale pe, that was made by hand spinning. Wheels hote the bade bade, unko rotate karke unke around spinning kari jati thi. Okay, dhago ko kata jata tha, sota jata tha, and looms were there, large looms were there, and they were operated by hands. Okay, manual things was done. After slowly the evolution, after the 18th century the things became changed, and this handlooms were now being operated by the power, ye electricity ya kisi aur tarike se operate kiye jane lage. This handlooms were replaced by power looms. Firstly this type of concept came in Britain. Okay, later on this concept was followed in USA, India, China and Japan.
These countries also followed the same concept of using the power loom. Let's see then how this industry emerged more and how did it reach to the modern phase. जैसे कि आज के फेज में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है उसमें और क्या क्या प्रोग्रेस हुई, कैसे वो वहां तक पहुंची, दैट वी विल सी इन दिस वीडियो. सो कीप वॉचिंग इट एंड बी विद मी. ओके डियर स्टूडेंट्स, लेट्स टॉक समथिंग अबाउट इंडिया, इंडियन कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री. एज वी हैव ऑलरेडी रेड इन हिस्ट्री एज वेल दैट ब्रिटिशर्स वर एल्यूड, दे वर अट्रैक्टेड टूवर्ड्स द रॉ मटेरियल्स दैट वर अवेलेबल इन इंडिया टू रन देयर टेक्सटाइल इंडस्ट्री विच वर बेस्ड इन इंग्लैंड, बेस्ड इन ब्रिटेन. ब्रिटिशर्स जब इंडिया में आए थे द फर्स्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो उनको दिखी दैट वॉज द रॉ मटेरियल अवेलेबल इन इंडिया, द कॉटन, द सिल्क एंड द अदर थिंग्स विच वर इजली अवेलेबल इन इंडिया टू रन देयर टेक्सटाइल मिल दैट वर सिचुएटेड इन ब्रिटेन. सो ऑफकोर्स जब ये चीज़ें इंडिया में इजली अवेलेबल थी तो why can't we run our textile mill? How can we behind the in the production of textile? हम लोग उसको easily produce कर सकते थे इंडिया में और जो हमने किया भी, जब हमारे पास cotton available थी, silk available थी और other fibers easily available थे. We had a good traditional history of manufacturing textiles and we used to produce quality textile before the Britishers as well. Britishers के इंडिया में आने से पहले भी हम लोग अच्छी क्वालिटी का टेक्सटाइल प्रोड्यूस करते थे. इट वॉज अ इंडियन हैंडस्पन एंड हैंड वोवन क्लोथ्स. ब्रिटिशर्स के आने से पहले जो टेक्निक्स विच वी वर यूजिंग फॉर मेकिंग द कॉटन फैब्रिक्स दैट टेक्निक वॉज कॉल्ड हैंडस्पन एंड हैंड वोवन. हाथों से सारा काम होता था, इट वॉज बींग डन बाई हैंड्स. ओके नाउ आई विल बी नेमिंग फ्यू फैब्रिक्स डिजाइनिंग्स एंड द सिटीज लिंक्ड विद देम. एज आई एम टॉकिंग ऑफ अर्ली टाइम्स व्हेन इंडियन सब कॉन्टिनेंट वॉज अ सिंगल यूनिट. ओके तो एट दैट टाइम ढाका वॉज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस सब कॉन्टिनेंट. इट लेटर ऑन बिकेम द कैपिटल ऑफ बांग्लादेश आफ्टर मैनी ईयर्स आफ्टर द इंडियन इंडिपेंडेंस. मसलिन्स ऑफ ढाका, चिंट्स ऑफ मसूलीपट्टनम, कैलिकोज ऑफ कालीकट, गोल्ड रोट कॉटन ऑफ बुरहानपुर एंड सूरत एंड वडोदरा वर द अदर सिटीज विच वर प्रोड्यूसिंग देयर ओन डिस्टिंक्ट क्वालिटी ऑफ कॉटन टेक्सटाइल. ओके सूरत एंड वडोदरा बोथ आर द सिटीज ऑफ गुजरात जिन्होंने अच्छी क्वालिटी का कॉटन टेक्सटाइल प्रोड्यूस किया. हैंडमेड फैब्रिक्स वर एक्सपेंसिव. सो एज द टाइम स्पेंट आउट द हैंडमेड फैब्रिक्स दे वर बींग रिप्लेस्ड बाई द वेस्टर्न फैब्रिक्स. जैसे जैसे समय बीतता गया द हैंडमेड फैब्रिक्स ऑफ इंडिया दे वर बींग रिजेक्टेड बाई द पीपल जस्ट बिकॉज दे वर वेरी कॉस्टली, क्योंकि उनको हाथों से बनाया जाता था तो उनमें कॉस्ट इंकर ज्यादा होती थी, दे वर एक्सपेंसिव इन द कॉस्ट एंड दे वर रिप्लेस्ड बाई द वेस्टर्न फैब्रिक्स बिकॉज वेस्टर्न फैब्रिक्स वर मेड बाई द मशीन्स एंड दे वर रिलेटिवली चीप और उनकी जो क्वालिटी होती थी इट वॉज यूनिफॉर्म. सो इफ यू कैन कंपेयर एट अ सम एक्सटेंट, कहीं ना कहीं जो वेस्टर्न क्वालिटी होती थी दैट वॉज ऑल्सो गुड, बेटर द क्वालिटी दैट वॉज बींग प्रोड्यूस बाई द मशीन्स. तो बिकॉज ऑफ दैट द इंडियन हैंड वोवन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज वेंट एट द सेटबैक. Then what happened was in Bombay in year 1854 first mechanized textile mill was being set up. What was the reason for settling this industry in Bombay? The reason was it was having a warm climate, okay, moist climate was there, it was a port city, raw material was easily available and there was skilled labor easily available because Maharashtra and Gujarat, they were hugely populated states, so easily the skilled labor were available. And of course, near to Mumbai, it was a, you know, major cotton producing area, Maharashtra and Gujarat, some areas of MP as well. So there was a no problem of raw material. Cotton ki availability mein koi dikkat pareshani nahi thi. So this Mumbai was growing as a
मेजर कोटल टेक्सटाइल सेंटर. लेट्स सी एट व्हाट ऑल इज देयर फॉर द इंडियन पर्सपेक्टिव. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स डिस्कस मोर अबाउट कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज ऑफ इंडिया. इन इंडिया द कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री फ्लरिश्ड वेल इन द स्टेट्स ऑफ महाराष्ट्र एंड गुजरात बिकॉज ऑफ सूटेबल ज्योग्राफिकल कंडीशन. ह्यूमिड क्लाइमेट वॉज देयर एंड सी पोर्ट्स वर क्लोज बोथ फ्रॉम महाराष्ट्र एंड फ्रॉम गुजरात. दे आर हैविंग अ गुड कोस्टल लाइन्स. ओके एंड मोइस्ट टेम्परेचर वॉज अवेलेबल ओवर देयर. द अदर सिटीज विच ऑल्सो इमर्ज इन टू द कॉटन टेक्सटाइल वर कोयम्बटूर इन सदर्न इंडिया, कानपुर इन सेंट्रल इंडिया, चेन्नई सदर्न इंडिया, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, स्टेट ऑफ पंजाब, पौंडीचेरी एंड पानीपत फ्रॉम द स्टेट ऑफ हरियाणा. सो दीज सिटीज ऑल्सो स्टार्टेड इमर्जिंग एज अ टेक्सटाइल सेंटर्स इन इंडिया. नाउ अमंग दिस सिटीज वी हैव टेकन एन एग्जाम्पल ऑफ द वन ऑफ द मेजर सिटी ऑफ गुजरात दैट इज अहमदाबाद. ओके अहमदाबाद सिटी वॉज वंस अपॉन अ टाइम इट वॉज वन ऑफ द मेजर टेक्सटाइल हब फॉर इंडिया. इट्स फर्स्ट टेक्सटाइल मिल वॉज एस्टेब्लिश्ड इन ईयर 1859. सून आफ्टर द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ दिस मिल दिस सिटी अहमदाबाद सिटी इट बिकेम द सेकेंड लार्जेस्ट सिटी ऑफ इंडिया इन टेक्सटाइल इंडस्ट्री जस्ट आफ्टर बॉम्बे. इनफैक्ट अहमदाबाद वॉज ऑल्सो बींग कोल्ड एज द मैनचेस्टर ऑफ इंडिया. मैनचेस्टर इज वन ऑफ द प्लेस इन इंग्लैंड विच इज फेमस फॉर इट्स टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज. सो अहमदाबाद वॉज ऑल्सो बींग कोल्ड एज मैनचेस्टर ऑफ इंडिया. वॉट वॉज द रीजन वाई अहमदाबाद वॉज एबल टू प्रोड्यूस सच ह्यूज टेक्सटाइल्स, कॉटन टेक्सटाइल. द रीजन वॉज इट वॉज सिचुएटेड इन द हार्ट ऑफ कॉटन ग्रोइंग एरियाज. द स्टेट्स ऑफ महाराष्ट्र, एमपी, गुजरात, दे वर ग्रोइंग कॉटन इन सरप्लस. दे एंश्योर्ड द सप्लाई ऑफ रॉ मेटीरियल बिकॉज ह्यूमिड क्लाइमेट वॉज देयर एंड ह्यूमिड क्लाइमेट वॉज गुड फॉर स्पिनिंग एंड वीविंग द प्रोसेस दैट आर रिक्वायर्ड इन कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री. फ्लैट टेरेन वॉज देयर. इट वॉज नॉट अ माउंटेनियस एरिया. इट वॉज अ फ्लैट लैंड. सो द लैंड वॉज इजिली अवेलेबल. ओके वी विल डिस्कस मोर पॉइंट्स रिलेटेड टू अहमदाबाद. वॉट वर द अदर सपोर्टिंग रीजन्स दैट वाई द अहमदाबाद इंडस्ट्री रीच टू इट्स पीक हाइट एंड अगेन हाउ डिड इट डिक्लाइंड एज वेल. वी विल डिस्कस दैट ऑल्सो इन दिस पर्टिकुलर वीडियो इन द नेक्स्ट पेज. स्टूडेंट्स, लेट सी सम मोर पॉइंट्स, सम मोर रीजन्स वाई द ग्रोथ ऑफ कॉटन एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री वॉज मोर देयर इन अहमदाबाद इन द रीसेंट इराज. द डेंसली पॉपुलेटेड स्टेट्स ऑफ महाराष्ट्र एंड गुजरात वर वेरी क्लोज टू देम. सो द स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड लेबर्स वर इजली अवेलेबल. गुड ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज ऑफ रोड्स एंड रेलवे नेटवर्क विच एंश्योर्ड द इजी रीच टू द मार्केट. उनके आसपास में रोड की ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज और रेलवे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज इतनी अच्छी होती थी कि उनको अपना मार्केट भी इजिली एक्सेसिबल हो जाता था. जो यहाँ पर कॉटन टेक्सटाइल मैन्युफैक्चर करते थे इंडस्ट्रियलिस्ट, उनको अपने टारगेट मार्केट तक रीच करने में दिक्कत नहीं होती थी. वो इजिली अपनी फिनिश्ड गुड्स, जो सामान तैयार करते थे अपनी फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में, वो अपने बायर्स तक आराम से पहुंचा देते थे. इट वॉज इजली एक्सेसिबल बिकॉज ऑफ मुंबई पोर्ट. मुंबई सी पोर्ट वॉज लोकेटेड नियर टू अहमदाबाद. इट वॉज नॉट वेरी फार. सो इम्पोर्ट ऑफ मशीनरीज एंड एक्सपोर्ट ऑफ कॉटन टेक्सटाइल वॉज ऑल्सो इजी. अगर उनको अपनी फैक्ट्री चलाने के लिए बड़ी बड़ी मशीन्स मंगानी होती थी, वो भी आसानी से आ जाती थी पानी के रास्ते थ्रू शिप्स. एंड जो वो कॉटन टेक्सटाइल प्रोड्यूस करते थे अपनी फैक्ट्रीज में, वो भी इजिली कहीं भी भेजा जा सकता था. उसको एक्सपोर्ट कर सकते थे टू द अब्रॉड कंट्रीज थ्रू थ्रू वाटरवेज, थ्रू शिप्स. बट द करेंट सिनेरियो इज वेरी पैथेटिक. द सिचुएशन इज वेरी यू नो नॉट गुड. इट्स वेरी बैड. सिंस दीज मिल्स आर वेरी
ओल्ड ट्रेडिशनल रनिंग मिल्स बहुत पुरानी हो चुकी हैं मिले, इसमें बहुत पहले की मशीनें यूज होती हैं, होती थी, तो इस वजह से देवर नोट प्रोड्यूसिंग सच क्वालिटी फैब्रिक्स, देवर नोट रनिंग इन सेम स्पीड एज दे यूज टू रन अर्लियर, एंड दे डिड नॉट गेट देमसेल्स अपग्रेडेड, वो अपग्रेडेड नहीं की गई समय समय पर, दैट्स वाई नाउ द कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज आर नॉट एट दैट पीक हाइट एज दे वर अर्लियर, वो धीरे धीरे डिक्लाइन होनी स्टार्ट हो गई है नाउ. इन द लास्ट फेज ऑफ दिस पर्टिकुलर वीडियो, टूडेज वीडियो, वी विल बी डिस्कसिंग वन मोर ग्लोबल हब ऑफ कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, इट्स अ सिटी फ्रॉम जापान, सो आई विल बी जस्ट डिस्कसिंग इन दिस नेक्स्ट पेज, सो कीप वॉचिंग द वीडियो एंड लेट्स सी वॉट इज ऑल देयर टू एक्सप्लोर इन जापान अबाउट कॉटन टेक्सटाइल. ओके नाउ माई डियर स्टूडेंट्स, वी आर इन टू द फाइनल फेज ऑफ दिस वीडियो एक्सप्लेनेशन, द सिटी दैट वी आर टेकिंग वाइल वाइंडिंग अप, इट्स ओसाका इन जापान, इट इज ऑल्सो कॉल्ड द मैनचेस्टर ऑफ जापान, एंड ऑफ कोर्स इट वॉज अ ह्यूज कॉटन टेक्सटाइल हब ऑफ जापान अर्लियर. रीजन्स फॉर द ग्रोथ ऑफ कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री इन दिस पर्टिकुलर प्लेस, इट वॉज एन एक्सटेंसिवली प्लेन एरिया, इट वॉज हैविंग अ वार्म एंड ह्यूमिड क्लाइमेट, दिस क्लाइमेट वॉज एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस मेनी टाइम्स, इट वॉज वेरी फिट फॉर स्पिनिंग एंड वीविंग, जो प्रोसेस होते हैं कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में मेजर प्रोसेस स्पिनिंग एंड वीविंग, जिससे हम टेक्सटाइल इजली मैन्युफैक्चर करते हैं. दिस सिटी वॉज वेरी क्लोज टू द रिवर योडो एंड इजली लेबर अवेलेबल हो जाता था, अगेन द स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड लेबर वर इजली अवेलेबल नियर टू द सिटी. अवेलेबिलिटी ऑफ सी पोर्ट एंश्योर्स कि आसानी से वो अपना रॉ कॉटन इंपोर्ट करा लेते थे फ्रॉम विच कंट्रीज, लाइक इंडिया, इजिप्ट, चाइना एंड स्टेट्स यूएसए, इजली द कॉटन वॉज इंपोर्टेड बाई सी रूट, एंड बिकॉज ऑफ सी रूट दे वर एबल टू एक्सपोर्ट देयर फिनिश टेक्सटाइल गुड्स एज वेल. ओके, वो इजली अपनी चीजें एक्सपोर्ट भी कर लेते थे, बट एज फार एज द करंट सिनेरियो इज कंसर्न इन टूडेज टाइम फेज, दिस कॉटन एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री हैज बिट गोन टू द डाउन फेज एंड अदर इंडस्ट्रीज हैज बीन इमर्ज ओवर देयर, लाइक आयरन स्टील, मशीनरी, शिप बिल्डिंग, ऑटोमोबाइल्स एंड मैनी अदर सच सेक्टर्स. सो डियर स्टूडेंट्स, दिस वॉज द ओवरव्यू ऑफ कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री विच आई ट्राई टू एक्सप्लेन टू यू, आई होप यू वुड हैव अंडरस्टैंड स्टेप अहेड, आप लोगों ने कुछ हद तक इसको समझा होगा. यू कैन डू द रीडिंग ऑफ द पोर्शन इन द गिवन इन द बुक एंड यू कैन वॉच दिस वीडियो अगेन एंड हैव अ रीडिंग, सो यू कैन हैव अ मोर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस पोर्शन विच आई हैव डिस्कस्ड. सो इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल बी विद द आईटी इंडस्ट्री ऑफ द सेम चैप्टर, दैट विल बी द फाइनल वीडियो ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर. सो दिस दैट्स इट, आई वाइंड अप माई टूडेज एक्सप्लेनेशन हियर ओनली. थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे, जय हिंद.